देखो कितना सुंदर है, वाह। दोस्तों आप देखते रहिए, कहीं आप दोस्तों आप आग में भटकाइएगा। यहाँ पर कुछ भी देख सकता है, लोमड़ी, सियार, मोर भी, लंगूर, बंदर। दोस्तों गांधी चौकी हम लोग जा रहे हैं, जंगल में ही भटका है दोस्तों। ये गांधी चौकी का नया रूट है दोस्तों। बोलो हाय करो, हाय। हम भी खा रहे हैं और जंगल का मजा भी ले रहे हैं। देखो दोस्तों ये हम जा रहे हैं सीधा। ये देखो रास्ता भी खराब है। ये बारिश हुई है, इसके आगे तो नहीं जा पाए थे हम। इधर आसमान भी बहुत सुंदर सुंदर लग रहा है। ये इसके आगे पापा हमने मोड़ दी थी ना। हाँ हमने मोड़ देखा था। वो आ रहे वो लंगूर, ये लंगूर आने वाले हैं ढेर सारे। अभी हम इन्हें आम खिलाएंगे। ये देखिए पेड़ के ऊपर लंगूर। अब इनको हम जा रहे हैं आम खिलाएंगे। आप देखिए उधर है, हम छीनने के लिए आए हैं। ये बंदर है ढेर सारे, इन्हें हम खिलाएंगे आज आम। ये देव और गुनगुन है। गुनगुन देखो, ये देव है और ये मंकी है। देखो ये देखो कितने सारे मंकीज हैं। देखो हम इनको आम खिलाएंगे। फेंक दो। ये देखो आम खिलाते हुए सब लोग। लो आम खिलाओ। फेंक दो। बस वो डंडा देख करके भागे। बनाओ वीडियो बनाओ। अरे कोई नहीं, आके ले जाएगा। ले जाओ तुम लोगों के लिए। ये खाओ आम, मस्ती करो। वाह, हाँ ये देखो बंदर आम खा रहे हैं। हाँ वो वाला भी आम डाल दो उन्हें। सबको एक एक ही आम देना। लो मैं फेंकू इसको। ये देखो, ये लो। किसको हुआ? ये लो। मेरे हाथ में भी है। इनको खिलाते हुए देखो, यहाँ आ जाओ ना। ये देखो मंकी आम खा रहा है। और दिखाएं आपको, ये देखो यहाँ पर भी मंकी आम खा रहे हैं। ये देखो मंकी आम खा रहा है। ये एक वो मंकी भी है, वो उसको भी आम चाहिए। उसको मिला नहीं उसको शायद नहीं मिला है। ये देखो उसको भी मिल गया आम। पापा फेंक दो। ये देखो, ये इसको तो दो मिल गए। नहीं वो कोई और ले गया छीन के। अरे लड़ाई नहीं करो। ये देखो कितने सुंदर जंगल है ये। ये देखिए ढेर सारे लंगूर हैं इस पे, बंदर। अभी धुलवा देते। ये देखो ये पास में, ये देखो आम खाता हुआ बंदर। तो बेबी भी है साथ में। कैच नहीं कर पाए बंदर, आम छूट गया है। अब नीचे आके ये खाएंगे। जल्दी से आओ, कौन लेगा आम? आ जाओ आम लो। बड़ा बेबी, बड़ा। चलो हो गया, चलो अब आगे काफी हो गया। ये देखो पूरा जंगल बहुत सुंदर है। ये बैठा है, ये दोनों डाल के बीच में। कहाँ है? ये पेड़ पर, ये छोटा। ये रहा, देखो कहाँ पे बंदर बैठा हुआ है। ये देखो कितना आराम से खा रहा है। इधर से बहुत सही दिखाई देगा।
ये मैं हूँ और ये मंकी है मेरे सामने, छोटा सा बेबी है, आम खा रहा है। हाय तो तुम कर लो, कहाँ गया?